छोड़ेंगे नहीं तब तक। मैं ये नहीं सोच रहा इसे निकाले कैसे, मैं ये सोच रहा हूँ ये फंसा कैसे। रहे बेचैन दिल कब तक मिले कुछ पल तो राहत के। चाहत पे इश्क पे हमसे बराबरी की सोच रहे हो, तुम्हें हिस्सों में बांट देंगे। और बेटा बाप है हम तुम्हारे। मुंह बहुत हिल रहा है, थोड़ा शांत रखा करो वरना जुबान काट देंगे। म्यूजिक, डांस, ऑर्केस्ट्रा, डीजे गाना बजा। टूटा टूटा एक परिंदा ऐसे टूटा कि फिर जुड़ ना पाया। लूटा लूटा किसने उसको ऐसे लूटा। वो यार जबरी होगी वो। जो ज्यादा ही कैट हो गया। सारे के गद्दार निकले भाई। भाई मुझे सब छोड़ के चले गए। तू तो नहीं जाएगा ना? तू नहीं जाएगा ना भाई? मेरे भाई तुम मेरी जिंदगी में आ तो गए हो, मगर एक चीज का ख्याल रखना कि हम जान दे देंगे मगर तुझे जाने नहीं देंगे। नो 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 हाँ छाती फोड़। होगा तू प्रो प्लेयर पर पढ़ा कभी मुझसे पाला है क्या? अरे मैं वही हूँ जिसकी आंखें देख के लोग बोलते हैं ये पबजी वाला है क्या? अरे तू ड्राइवर है कि स्क्रू ड्राइवर है बेवकूफ? इतना गाड़ी घुमाने का क्या जरूरत है? उधर पार्क नहीं कर सकता का? उधर पार्किंग के लिए जगह नहीं है। उधर पूरा हवाई जहाज पार्क हो सकता है, क्या जगह नहीं है? मैं हवाई जहाज से आएंगे तो उधर पार्क करेंगे। अभी मैं गाड़ी में आया तो इधर पार्क करेंगे। Ебей, пожалуйста! Ебей, учебасы, ебей. नहीं, मैं खफा नहीं हूँ किसी से, बस मेरा दिल भर गया है झूठी दुनिया से और मुनाफिक लोगों से। इस पबजी का नया अपडेट आ चुका है। इसमें अगर आप गाड़ी पे बैठते हो और अगर आपका टीममेट गाड़ी को फोड़ता है तो आपको ज़रा भी डैमेज नहीं होगा, आप डेड नहीं होगे। जैसा देख सकते हो मेरा टीममेट गाड़ी फोड़ता है और मेरे को कुछ नहीं होता, लेकिन ये ट्रिक सिर्फ मैच खत्म होने के बाद काम करता है। कैंपर 10-12 नोबड़े लोग को मार के प्रो नहीं बनाऊं। अपन ने जिन को मारा सब प्रो ही थे। भाई ये सांप बना दे, सांप ऐसे लहरा क्यों नहीं रही है? लहरा यही
यही लहरा, यही गाड़ी दरोगा। ए चाचा शिल्पा का देखो, ये ए शिल्पा, शादी कर लो हमसे यार। जहाँ का लिख रहा है ठोस दूंगी, जितने हैं तुम सारे का सारे। एरोप्लेन में मिली थी तो जवान थी यार, शिल्पा इतनी जल्दी बुढ़िया कैसे हो गई? अरे चाचा ये शिल्पा नहीं, शिल्पा की अम्मा है, गोली मारो यार। तुम्हें जो करना है कर लो, तुम उसे प्ले स्टोर से हटा सकते हो, हमारे दिल से नहीं। किसी को मालूम नहीं पड़ना चाहिए कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, वरना गुंडे पीछे पड़ जाए। अरे किसी को पता नहीं चलेगा, मैंने सबको बोल दिया कोल्हापुर नहीं जा रहे। क्या है? एक काम करो, तुम लोग जाओ, मैं आता हूँ। कहाँ जा रहे तू? अरे वो रेखा प्रिया बिमला के पैसे देने यार। तो जिसे इतना प्यार हो गया, दिल करता है M4 से शादी करके हनीमून पे कोचिंग की जाऊं और अपनी जान को नई अपग्रेड वर्क स्किन लेके दूंगा। माँ कसम, जब मेरी जान कंपनसेटर वर्टिकल के साथ चलेगी ना, देखने वालों की फटके हाथ में आ जाएगी। पबजी से तुम्हारा भाई इतना प्रो है ना कि पूरे मैच में कोई बंदा ऐसा नहीं है जो मुझे टच भी कर पाए, इसके अलावा, इस एक बंदे के अलावा। 2 3 गाइस, मैं आज आपको एक मस्त ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे मौली से आपकी हेल्थ बिल्कुल भी कम नहीं होगी। आप मौली से बिल्कुल भी नहीं चलोगे। जैसे देख सकते हैं मेरी हेल्थ बिल्कुल कम नहीं हो रही है, और वो ट्रिक ये है कि आपको ये मैच खत्म होने के बाद करना है। पता नहीं फ्री टाइम में लोग कहाँ जाते हैं। 1 मिनट के लिए फोन उठा के पबजी चला लो, सारे खानदान के फोन हमें ही आते हैं। 19 तक 119 तक एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो। पट से गांड शॉट। हेलो गाइस, यार मेरा दोस्त नॉक हो चुका है, तो मैं आपको बताऊं कि रिवाइव कैसे करते हैं। अरे भाई जल्दी आ, जल्दी। हाँ आ रहा हूँ भाई, आ रहा हूँ। जल्दी, स्क्वाड है पूरा, 4 बंदे हैं यार, फटाफट। 4 बंदे। गाइस हम गाड़ी वाला मिशन करेंगे, रिवाइव वाला तो हम बाद में भी कर सकते हैं। गाड़ी वाला मिशन ज्यादा बस एक गेम नहीं, एक इमोशन था। वो दोस्तों के साथ पोचिंकी उतरना, वो जॉर्जो पुल की लूट, वो मिल्टा की लड़ाई, वो AWM वाला हेडशॉट, वो हॉस्टल वाले स्क्वाड, सब बहुत याद आएंगे यार। जहाँ लॉकडाउन में हम दोस्तों से दूर थे, पबजी हमें जोड़े रखता था। जब भी हमारा मूड ऑफ होता, पबजी हमें संभाला करता था। पर कोई नहीं यार, देश के लिए इतना तो कर ही सकते हैं। गेम तो नए आते रहते हैं, मगर देश तो अपना एक ही है। जय पबजी। अरे जनाब, कोई किसी का खास नहीं होता। लोग तभी याद करते हैं जब टाइम पास नहीं होता।